अगर कामयाबी मेरे नसीब में नहीं तो नसीब से लड़ना होगा, और सब मेरे खिलाफ है तो सबको हारना होगा। तो एक कहानी लिखना है जो आगे जाके सबको सुनाना है, और हर उस घर में 2 किलो अलग से मिठाई जाएगी जिस घर से आवाज आई थी कि इससे नहीं हो सकता है, अलग से एकदम। जो सोचा है वो करके दिखाऊंगा, क्योंकि इस बार भरोसा लोगों पर नहीं खुद पर है। आज रास्ता बना लिया है तो कल मंजिल भी मिल जाएगी। हौसलों से भरी है कोशिश, एक दिन रंग जरूर लाएगी।